The farmer and his son's किसान और उसके बेटे। unity is a virtue that has its own rewards. इत्तेहाद एक ऐसी खूबी है जिसके अपने इनामात हैं। It guarantees freedom from want, fear, and hunger. ये ख्वाहिश, खौफ और भूख से आज़ादी की ज़मानत देता है। People may achieve impossible goals when they are together. जब लोग इकट्ठे होते हैं तो नामुमकिन मकासद हासिल कर सकते हैं। But once people are divided, they lose everything. लेकिन जब लोग तक़सीम हो जाते हैं तो वो सब कुछ खो देते हैं। History stands witness to the benefits of unity. इत्तेहाद के फ़वाइद के लिए तारीख गवाह है। The following story aptly, suitably, appropriately, illustrates the oft-quoted moral. मुंदरजा ज़ैल कहानी मुनासिब तरीके से अक्सर हवाला शुदा अखलाक की वजाहत करती है। Union is strength. इत्तेहाद ताकत है। Once, there lived an old farmer in a village. एक दफा एक गांव में एक बूढ़ा किसान रहता था। He was respected for his sagacity, good judgment and understanding, and wisdom. वो अपनी अक्लमंदी, अच्छे फैसले और समझने और हिकमत के लिए काबिल एहतराम था। This wise old man had 3 sons. इस अक्लमंद बूढ़े आदमी के 3 बेटे थे। Unfortunately, they were good for nothing, lazy and having no skills, fellows. बदकिस्मती से वो कुछ नहीं करने में अच्छे, सुस्त और कोई हुनर न रखने वाले साथी थे। They spent their time in petty, missed and unimportant pursuits, outdoor activities, and quarreled among themselves. वो अपना वक्त मामूली, मुख्तलिफ और गैर ज़रूरी सरगर्मियों, बैरूनी कामों में गुजारते और आपस में झगड़ते। The old man was tired of their quarreling but he couldn't reform them. बूढ़ा आदमी उनके झगड़ों से थक गया था लेकिन वो उनकी इस्लाह ना कर सका। One day the old man fell ill. एक दिन बूढ़ा बीमार हो गया। All hopes of his recovery vanished. इसकी सेहत याबी की तमाम उम्मीदें गायब हो गईं। Even on his deathbed, he kept thinking about the future of his sons. हत्ता कि बिस्तर मरग पर भी वो अपने बेटों के मुस्तकबिल के बारे में सोचता रहा। He asked his sons to go and bring 3 sticks each. उसने अपने हर एक बेटे को जाकर 3 लाठियां लाने के लिए कहा। When they had brought the sticks, जब वो लाठियां ले आए तो he asked one of his sons to tie them into a bundle. उसने अपने एक बेटे से इन्हें एक गठरी में बांधने के लिए कहा। He then asked his sons to break the bundle of sticks. फिर इसने अपने बेटों को लाठियों के गुठे को तोड़ने के लिए कहा। The sons tried it one after the other but couldn't break it. एक के बाद दूसरे बेटों ने कोशिश की लेकिन उसे तोड़ नहीं सके। When they gave up, जब इन्होंने हार मान ली, the father asked him to untie the bundle and break the sticks one by one. तो बाप ने इन्हें गठरी को खोलने और एक एक करके लाठियां तोड़ने के लिए कहा। They did it quite easily. इन्होंने ये काफी आसानी से कर लिया। The old man now said to his sons, बूढ़े ने अब अपने बेटों से कहा, when the sticks were united, जब लाठियां मुत्तहिद हो गई, तो you couldn't break them. आप इन्हें तोड़ नहीं सके। As soon as they were divided, जैसे ही वो तक़सीम हो गई, you easily broke them. आपने इन्हें आसानी से तोड़ दिया। There is a lesson for you in it. इसमें तुम्हारे लिए एक सबक है। If you remain united, अगर आप मुत्तहिद रहेंगे तो nobody can defeat you. कोई आपको शिकस्त नहीं दे सकता। If you fall apart, अगर आप अलग हो जाएंगे, you will easily be defeated. तो आप आसानी से शिकस्त खा जाएंगे। The boys realized their fault and promised to be united in future. लड़कों को उनकी गलती का एहसास हुआ और मुस्तकबिल में मुत्तहिद रहने का वादा किया। Moral: Union is strength. इत्तेहाद ताकत है। United we stand, divided we fall. मुत्तहिद होगे तो हम कायम रहेंगे, तक़सीम होगे तो हम शिकस्त खुर्दा होगे। किसान और उसके बेटे। इत्तेहाद एक ऐसी खूबी है जिसके अपने इनामात हैं। ये ख्वाहिश, खौफ और भूख से आज़ादी की ज़मानत देता है। जब लोग इकट्ठे होते हैं तो नामुमकिन मकासद हासिल कर सकते हैं।
लेकिन जब लोग तकसीम हो जाते हैं तो वो सब कुछ खो देते हैं। इत्तिहाद के फवाइद के लिए तारीफ गवाह है। मुंदरिजा झैल कहानी मुनासिब तरीके से अक्सर हवाला शुदा अखलाक की वजाहत करती है। इत्तिहाद ताकत है। एक दफा एक गांव में एक बूढ़ा किसान रहता था। वो अपनी अक्लमंदी, अच्छे फैसले और समझने और हिकमत के लिए काबिल एहतराम था। इस अक्लमंद बूढ़े आदमी के 3 बेटे थे। बदकिस्मती से वो कुछ नहीं करने में अच्छे, सुस्त और कोई हुनर न रखने वाले साथी थे। वो अपना वक्त मामूली, मुख्तलिफ और गैर जरूरी सरगर्मियों, बैरूनी कामों में गुजारते और आपस में झगड़ते। बूढ़ा आदमी उनके झगड़ों से थक गया था, लेकिन वो उनकी इस्लाह ना कर सका। एक दिन बूढ़ा बीमार हो गया। इसकी सेहत याबी की तमाम उम्मीदें गायब हो गईं। हत्ता कि बिस्तर मरग पर भी वो अपने बेटों के मुस्तकबिल के बारे में सोचता रहा। उसने अपने हर एक बेटे को जाकर 3 लाठियां लाने के लिए कहा। जब वो लाठियां ले आए तो उसने अपने एक बेटे से इन्हें एक गठरी में बांधने के लिए कहा। फिर इसने अपने बेटों को लाठियों के गुठे को तोड़ने के लिए कहा। एक के बाद दूसरे बेटों ने कोशिश की, लेकिन उसे तोड़ नहीं सके। जब इन्होंने हार मान ली तो बाप ने इन्हें गठरी को खोलने और एक एक करके लाठियां तोड़ने के लिए कहा। इन्होंने ये काफी आसानी से कर लिया। बूढ़े ने अब अपने बेटों से कहा, जब लाठियां मुत्तहिद हो गई तो आप इन्हें तोड़ नहीं सके। जैसे ही वो तकसीम हो गई, आपने इन्हें आसानी से तोड़ दिया। इसमें तुम्हारे लिए एक सबक है। अगर आप मुत्तहिद रहेंगे तो कोई आपको शिकस्त नहीं दे सकता। अगर आप अलग हो जाएंगे तो आप आसानी से शिकस्त खा जाएंगे। लड़कों को उनकी गलती का एहसास हुआ और मुस्तकबिल में मुत्तहिद रहने का वादा किया। Moral. इत्तिहाद ताकत है। मुत्तहिद होगे तो हम कायम रहेंगे, तकसीम होगे तो हम शिकस्त खुर्दा होगे।